अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद वकास है और मैं गुजरात शहर से आया हूँ। डॉक्टर साहब का यूट्यूब पे चैनल देखा और ऐसा मुझे कोई प्रॉब्लम तो था नहीं, लेकिन मैंने सोचा कि मैं अपनी बॉडी चेक करवाऊँ और अपनी बॉडी की ट्यूनिंग करवाऊँ। तो हम दो दोस्त आए हैं इधर, तो एक का तो अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका और उनको कोई प्रॉब्लम था, और मेरा डॉक्टर साहब ने अभी किया, फुल बॉडी एडजस्ट की है। ये एक किस्म की बॉडी की ट्यूनिंग ही होती है। इसको करवाने के बाद मेरा जिस्म और मैं बड़ा हल्का फुल्का सा फील कर रहा हूँ और बड़ी अच्छी फीलिंग्स आ रही हैं, और मेरे ख्याल से ये हर इंसान को हेल्दी रहने के लिए ये करवाना चाहिए। और जो हम फजूल ये जो लेते हैं मेडिसिन, और जो चीज़ें मेडिसिन के बगैर भी ठीक हो सकती हैं, हमें तवज्जो देनी चाहिए कि उन चीज़ों पे ज़्यादा गौर करें। तो डॉक्टर साहब बड़े अच्छे हैं, बड़ा कोऑपरेट किया है इन्होंने और बड़े अच्छे तरीके से इन्होंने गाइड किया है। तो मेरा मशवरा है कि आप अगर किसी भी को भी तकलीफ़ है, और अगर नहीं भी है तो तब भी वो अपनी बॉडी आके एक दफ़ा चेक करवाएं डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया।